वैद्य जी करनाल द्वारा आप सबको सुख शांति का आशीर्वाद। देखिए, मौसम सर्दी का है, खांसी होना आम बात है। खांसी में बहुत भयानक रूप धारण कर जाती है, जिसको बोलते हैं कुक्कर खांसी। देखिए, इसके लिए क्या करना होता है। मूली आजकल आप मिल ही रही है। मूली लगभग 60-65 ग्राम मूली का रस ले लें कुक्कर खांसी के लिए। 60-65 ग्राम मूली का रस लेकर 1 गिलास गन्ने के रस में मिलाकर दिन में 2 बार पीने से कुक्कर खांसी में लाभ होता है और ठीक हो जाती है। और सूखी खांसी हो तो 1 गिलास गन्ने का रस नित्य 2 बार पिएं। नित्य 2 बार गन्ने का रस पीने से सूखी खांसी में भी लाभ होता है। छाती की घबराहट जाती रहती है। प्रयोग करके देखिए। मेरे चैनल वैद्य जी करनाल को देखते रहिए। लाइक शेयर व सब्सक्राइब कीजिए ताकि औरों का भी फायदा हो, औरों का भी भला हो। रस के अंदर आप नींबू, अदरक और अन्य जो है बर्फ़ की मात्रा तो आजकल ठंड है मत डालें, गर्मियों में तो डाल सकते हैं। तो इससे जो है बहुत लाभ मिलेगा। लेकिन तुरंत निकाला हुआ रस होना चाहिए, सफाई से निकाला हुआ रस होना चाहिए। ये ना हो कि गंदे गिलास में वह पुराना रस से निकाला हुआ घंटे 2 घंटे का निकाला हुआ ठीक नहीं होता। ताज़ा रस होना चाहिए, वही रस ही काम करता है। धन्यवाद आज का वीडियो देखने के लिए।